हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल सुपर नॉलेज C13 दिस इज वक़ार सिद्दीकी। और इस वीडियो में आपको बताएंगे जेनिथ विजिलेंट पैनल ट्रबल शूटिंग के बारे में कि कुछ ट्रबल्स हैं उसको कैसे सॉल्व करते हैं। तो बहुत सारे ट्रबल्स के बारे में बताऊंगा आपको, उसकी ट्रबल शूटिंग के बारे में बताऊंगा। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, इसको लास्ट तक देखें। अगर आपने मेरे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और शेयर करें। तो विजिलेंट की ट्रबल शूटिंग के बारे में हम बात करते हैं। कुछ ट्रबल्स बताऊंगा आपको और उसका पॉसिबल ये ट्रबल शूटिंग है। पॉसिबल जो उसका क्या सॉल्यूशन होगा वो एग्जैक्ट नहीं भी हो सकता है, काम भी कर सकता है ना। तो शुरू करते हैं। तो पहला फॉल्ट है इसके अंदर डबल एलोकेशन डबल एलोकेटेड एट जो भी नंबर आएगा उस पर, है ना। यहाँ पर नंबर 51 लूप हुआ है ना। तो इसको सॉल्व कैसे करें। तो इसका ये ट्रबल क्यों आ रहा है, तो हो सकता है कि यानी कि दो डिवाइस को सेम नंबर मिल रहा है, यानी कि ये वायरिंग प्रॉब्लम भी हो सकता है, लेकिन डिवाइस भी शायद ख़राब हो, डिवाइस में भी फॉल्ट है ना। तो डिवाइस रिप्लेस करना पड़ेगा। चेक करें आप डिवाइस को और थोड़ी वायरिंग को भी चेक करें ना। तो डिवाइस की वजह से ये प्रॉब्लम आ सकता है, डिवाइस भी हो सकता है ख़राब हो, इसकी वजह से ये डबल एलोकेशन आता है। तो आप जो है ऐसा करें कि आप किसी एक केबल खोल दें रिटर्न या आउट को, और उसके बाद फिर से एलोकेशन करें तो ये चला भी जा सकता है। आप क्लास भी करके एक बार और एक दो बार जो है एलोकेट करके देखें। एलोकेशन में बहुत सारे प्रॉब्लम आते हैं कि आएगा एलोकेशन HW फॉल्ट। उसमें क्या होगा कि आपको डिवाइस से कनेक्शन चेक करना पड़ेगा। जब कनेक्शन आप रॉन्ग कर देंगे तो HW फॉल्ट आएगा। फिर आता है मैप एरर। हो सकता है कि वायरिंग गलत हो, या फिर आपने जो पुरानी वायरिंग थी उसको कुछ चेंज किया है, या फिर आपने एस्पर किया है, या फिर टी टाइपिंग कर दी है, तो मैप एरर भी आता है। उसको TX फॉल्ट करके भी आता है एलोकेशन में। TX फॉल्ट बहुत आप लोग जानते भी होंगे, बहुत से लोग, है ना। TX फॉल्ट क्या होता है कि मान लीजिए डिवाइस को चेक करना पड़ेगा, है ना। आप डिवाइस नंबर चेक करें, डिवाइस नंबर के साथ आता है ना TX फॉल्ट। क्या मतलब कि एक्चुअली वो ओपन या लूज कनेक्शन होता है। जैसे कि आप कैसे ओपन सर्किट को सॉल्व करते हैं, सेम उसी तरह से आप इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। TX फॉल्ट को। TX फॉल्ट अगर आ गया आपको, सेम ओपन सर्किट को करते हैं ना, जैसे आप क्लास भी कर दें, उसके बाद जो है चेक करें कहाँ पर आ रहा है ना। उसके बाद जाकर चेक करें कनेक्शन लूज़ होगा, तो इससे सब कर सकते हैं। तो ये लूज़ कनेक्शन वगैरह होने की वजह से, ओपन लूप होने की वजह से ये आता है TX फॉल्ट, है ना। उसको आप सेम ओपन सर्किट की तरह से आप उसको कर सकते हैं। ओपन सर्किट का मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है पहले भी, कैसे करते हैं, तो वहाँ से आप कर सकते हैं। एलोकेशन का ये सारा प्रॉब्लम टू मैनी कार्ड्स करके भी आता है लोकेशन में। लोकेशन में बहुत सारा इस तरह से आ जाएगा आपको ना, डबल लोकेशन या HW फॉल्ट आएगा, या फिर मैप एरर आएगा, टू मैनी कार्ड आएगा, फिर TX फॉल्ट आएगा। तो ये सब आ सकता है। तो इस तरह से जो है आपका अभी आया है ऑडियो कंट्रोल कीबोर्ड रिमूव्ड, या ACC कॉमन्स फेल्ड, कम्युनिकेशन फेल, यानी कि ACC यानी कि ये ऑडियो कंट्रोल कार्ड के से रिलेटेड ट्रबल है ये। एक्चुअली ऑडियो कंट्रोल कार्ड से जो कीबोर्ड में जो केबल लगा होता है वो रिमूव हो गया, या फिर नहीं भी होने पर कभी कभी ये प्रॉब्लम आते रहते हैं। ऑडियो कंट्रोल कार्ड के ट्रबल होते हैं। अगर आप पैनल में लगा हुआ है तो उससे रिलेटेड आएगा, तो उसका आप तो केबल चेक करें, है ना। वो सब कनेक्शन चेक करके लूज़ कनेक्शन हो सकता है, कम्युनिकेशन फेल, तो ऐसे कर सकते हैं। उसके बाद ये है नेटवर्क कार्ड के रिलेटेड जो है ना एक ट्रबल आ रहा है। न्यू एड्रेस 3 एट कार्ड 10 बॉट डेट करके इतना आएगा नेटवर्क कार्ड। यानी कि आपका जो ये ट्रबल तो नहीं है, लेकिन मैसेज कंटिन्यू आता रहता है इसका। तो नेटवर्क जो पैनल नंबर 3 है उसका कुछ ट्रबल आया है, उसके रिलेटेड ये ट्रबल आता रहता है। तो आप नेटवर्क कार्ड को कनेक्शन चेक करेंगे, सब कुछ चेक करके आप सॉल्व कर सकते हैं इसको आसानी से। उसके बाद ये तो कार्ड जब स्टार्ट होता है तो इस तरह से मैसेज आता रहता है। फिर देखिए आप ये आप नेटवर्क कार्ड का जब निकाल देंगे ना, नेटवर्क कार्ड का स्टेटस तो इस तरह से आएगा 000। इसका मतलब ये नेटवर्क में कुछ प्रॉब्लम है ना, तभी ये 0 आ रहा है ना। 0 नेटवर्क कार्ड का स्टेटस बता रहा है। तो इसका मतलब जो है कार्ड में आपके थोड़ा सा नेटवर्क सही नहीं है, तो आप अपना नेटवर्क को चेक करें। उसके बाद नेक्स्ट
NVM इज़ रीड ओनली जो है, यानी आपका NVM कार्ड जो है वो रीड ओनली है, इसको आप डिसेबल पहले करेंगे तभी जाकर बैकअप हो सकता है। प्रोडक्शन डिसेबल करना पड़ता है, इस तरह से ये आता है ट्रबल। तो ये तो कोई मसला नहीं है। NVM इज़ इन नो रूम ऑन NVM कार्ड। जब NVM कार्ड आपका फुल हो जाता है तो इस तरह से आता है। सो आपको NVM कार्ड को जो है इरेज भी करना पड़ेगा आपको, यानी कि आप इनिशियलाइज़ कर सकते हैं उससे, फिर ट्रबल चला जाता है। ये वही वाला ट्रबल था। न्यू एड्रेस 38 कार्ड 10 नेटवर्क कार्ड एरर। तो ये बॉर्डर हो सकता है, बॉर्डर चेंज करना पड़े इसमें, है ना। ये भी वही ट्रबल। फिर ये है नेटवर्क इनसिक्योर एट कार्ड 10, यानी कि नेटवर्क इनसिक्योर है, यानी कि नेटवर्क फॉल्ट है। ये नेटवर्क कार्ड को चेक करना पड़ेगा आपको, ठीक है। कार्ड नंबर 10 नेटवर्क कार्ड होता है, उसमें ट्रबल आ रहा है। तो ये वही ट्रबल है। रिकवर फेल, यानी कि आपका जो है रिकवरिंग नहीं हो सका, कार्ड रीस्टार्ट नहीं हो पा रहा है, रिकवर फेल हो जा रहा है। तो कहीं ना कहीं से प्रॉब्लम है लूप के अंदर, इसलिए यानी डेटा जो है कुछ मैच नहीं कर रहा है। जो पुराना आपने कुछ चेंजिंग किया तो रिकवर फेल हो रहा है। तो एक बार आप बैकअप कर दें, ये स्टार्ट करें तो फिर हो जाएगा ये स्टार्ट, है ना। NVM कार्ड को बैकअप करने की ज़रूरत पड़ती है इसे केस में। ऐसा हो रहा है ना, लूप में हो सकता है शॉर्ट हो जो भी हो, तो ये प्रॉब्लम आता रहता है। बैकअप रिक्वायर करके मैसेज अगर आ गया तो आप बैकअप कर लें। सेटअप मेनू में जाके उसका पहले मेरे पास वीडियो भी है, बैकअप कैसे करते हैं, तो ये बैकअप करने का आता है। तो आसानी से बैकअप करेंगे तो फिर चला जाएगा। वायरिंग चेंज स्प्लिटेड कार्ड, ये वायरिंग वाला मैंने बताया था। वायरिंग चेंज स्प्लिटेड कार्ड यानी ये स्प्लिट है, वायरिंग चेंज हुआ है, यानी कि अपने वायरिंग में कुछ चेंजिंग की है तो वायरिंग चेंज आया, और स्प्लिट मीन्स ओपन हो गया है, वायरिंग ओपन हुआ है, इसलिए ये आता रहता है फॉल्ट ना। अब शॉर्ट अगर आप कर देंगे तो वायरिंग चेंज शॉर्टेड कार्ड भी आएगा, ये भी ट्रबल आता है। तो शॉर्ट को जो है आपको सॉल्व करना पड़ेगा, हर जगह से खोल के, है ना। डिवाइस चेक करना पड़ेगा, डिवाइस LED जो है उसका ऑन लगता है, डिवाइस इस तरह शॉर्ट होता है तो आप कर सकते हैं। उसके बाद वायरिंग चेंज स्प्लिटेड कार्ड, ये वही ट्रबल है। तो वायरिंग वाला मैंने ऑलरेडी एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, उसको आप देख सकते हैं, वायरिंग चेंज स्प्लिटेड कार्ड। तो वायरिंग से रिलेटेड जो है प्रॉब्लम आता है। और ये जो है डिवाइस रिप्लेस, तो जो डिवाइस आप रिप्लेस किए हैं वो कम्युनिकेशन कर रहा है लूप के साथ, यानी कि वो नॉर्मली काम कर रहा है, इसलिए ये आया था। ये कोई फॉल्ट नहीं है। रिकवर फेल एट कार्ड 1, लूप रिकवर नहीं कर पाया, तो लूप का कुछ मसला है, आप फिर से रिकवर करें। ये है सेंसर आउट ऑफ स्पेसिफिकेशन, यानी कि सेंसर आपका ख़राब है, आप उसको रिप्लेस करना पड़ेगा। फॉल्टी सेंसर है ना, स्मोक डेटा रिप्लेस करना पड़ेगा। बैकअप रिक्वायर कार्ड 2, तो कार्ड 2 यानी लूप 2 का बैकअप करना पड़ेगा। उसका वीडियो मैं बनाया हूँ ऑलरेडी, बैकअप का वीडियो, आप उसको चेक कर सकते हैं। रिकवर फेल कार्ड 2 रिकवर फेल किया है, यानी कि कम्युनिकेशन कहीं ना कहीं से फेल हुआ है कार्ड 2 से, तो कुछ फॉल्ट आया उसके अंदर, इसलिए ऐसा हो रहा है। अब ये है बैटरी डिस्कनेक्ट, यानी कि बैटरी तो एक्चुअली या तो डिस्कनेक्ट हो गया होगा, या फिर डिस्कनेक्ट नहीं हुआ हो तो उसमें उसका फ्यूज़ ख़राब हो सकता है, या फिर बैटरी का इंटरनल जो प्रॉब्लम है वो हो गया होगा कि इसका लोड कम हो गया ज़्यादा, यानी लोड नहीं ले रहा होगा, तो बैटरी से प्रॉब्लम होता है। एक फॉल्ट है इनवैलिड कॉन्फ़िगरेशन, यानी कॉन्फ़िगरेशन करते वक्त कुछ मिस्टेक हुई थी, गलती हुई है, तो दोबारा आपको रिप्रोग्रामिंग करना पड़ेगा इसको ना। रिप्रोग्रामिंग करने की ज़रूरत पड़ती है, इसको प्रोग्राम फिर से करना पड़ेगा, इसलिए ये प्रॉब्लम आ रहा है। या तो आप डिवाइस चेंज करें या फिर प्रोग्राम फिर से करेंगे तो ये ट्रबल चला जाएगा। तो थैंक्स फॉर वाचिंग, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। तो सॉरी, कोई पिक्चर जो है बिल्कुल उसका क्वालिटी सही नहीं था, मतलब बिल्कुल क्लियर नहीं है, तो इसके लिए सॉरी। प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें।